अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अब्दुल मन्नान, होमियो फिज़िशियन। आज हम बात करेंगे वोपिंग कफ की यानी काली खांसी की, कि इसके होने की क्या वजूहात होती हैं और इसकी क्या क्या अलामतें होती हैं और उसके लिए होमियो में कौन कौन सी मेडिसिन आती हैं। काली खांसी जो है ये एक शदीद और छूतदार मर्ज़ है, यानी ये जेनेटिकली मुंतकिल हो सकता है और ये एक जरसूमा से पैदा होता है, जिस जरसूमे का नाम है बी प्रोटोसिस। ठीक है, तो ये उससे आपको मसला पैदा होता है, जिसमें खांसी के दौरा पड़ता है और खांसी जो है 15 से 20 बार दिन में जो है आती रहती है, यानी उसके दौरे पड़ते रहते हैं। इसमें बच्चों को खांसते हुए के भी आ जाती है, यानी उल्टी भी आ जाती है और मुंह जो है वो सुर्ख हो जाता है और साथ सांस लेने में सीटी की आवाज़ भी आती है और नाक भी बहती रहती है और इसके अलावा बुखार भी हो जाता है और बच्चा दिन ब दिन जो है कमज़ोर हो जाता है। अगर घर के किसी एक बच्चे को ये मसला पैदा होता है तो ये आगे भी मुंतकिल हो जाता है और खांसी लेने से आंखें जो है वो सुर्ख हो जाती हैं और आँख में खून जो है छलकने लग जाता है। तो इसकी जो वजूहात होती हैं उनमें बच्चों में नज़ला जाता जब होता है तो उसकी कैफियत से खांसी भी आगे हो जाती है और खांसी के दौरान हवा जब अंदर की जानब जाती है और हल्क में जब तेज़ी से गुज़रती है तो उससे हॉप की आवाज़ निकलती है। जैसे जैसे खांसी के दौरे जो है बढ़ते हैं वैसे वैसे अंदर इन्फेक्शन भी बढ़ने लग जाता है। अगर मुसलसल के होती रहती है तो नाक और आँख जो है वहाँ जो छोटी नालियाँ होती हैं खून की वो फट भी सकती हैं, मर्द कई हफ्तों तक बरकरार भी रहता है और काली खांसी की जो संजीदा पेचीदगियाँ हैं उसमें ब्रोंको और नमूनिया जैसे इन्फेक्शन भी हो जाती है और कान के दरमियान में भी इन्फेक्शन हो जाता है। जो कान का दरमियान वाला हिस्सा है, यानी कान का 3 हिस्से होते हैं, उसमें जो सेंटर वाला हिस्सा है वहाँ पे भी इन्फेक्शन आपको हो सकता है और मर्द की शिद्दत में ऐसी आर्जी बेहोशी भी हो जाती है जिसमें बच्चे जो हैं वो बेहोश हो जाते हैं खांसते खांसते। और काली खांसी जो है इसको हम बी प्रोटोसिस जो है उस वजह से जानते हैं कि ये पैदा होती है। इसकी जो वजूहात हैं उसमें आपको बताया कि आगे जो मसला है नज़ले से स्टार्ट होता है और शदीद खांसी में जाके मुंतकिल होता है। इससे हवा की नालियों की जो लौबदार झिल्ली होती है उसमें भी सोजश हो जाती है और ये एक मतदी मर्ज़ है और मरीज़ की खांसी के ज़रिए बरीक नामलोद जो अज़रात हैं वो खारिज होकर सेहतमंद अफराद को भी मुंतकिल होकर उनको भी इसमें मसला पैदा कर देते हैं, उनको भी ये मसला आगे मुंतकिल हो सकता है। तो ये एक से दूसरे को भी मुंतकिल हो जाती है, तो इसको हम वोपिंग कफ बोलते हैं। तो अब मैं बताता हूँ इसके इलाज, यानी इसके लिए किस तरह की मेडिसिन है जो होम्योपैथिक में बहुत अच्छा असर रखती हैं। अगर आप उनका इस्तेमाल करते हैं तो आप इससे छुटकारा हासिल कर सकते हैं। सबसे जो पहली मेडिसिन है जिसको हम ड्रोसरा बोलते हैं, ड्रोसरा जो है ये आपने 200 की ताकत में इस्तेमाल करनी है, बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलता है इसका और ये वोपिंग कफ के केस में बहुत ही इफ़ेक्टिव काम करती है, ख़ासकर जिसमें ये खांसने के साथ साथ वॉमिटिंग भी आ जाए तो ड्रोसरा के सिम्टम हैं, ड्रोसा इसमें बहुत ही अच्छा वर्क करती है। तो दूसरी जो मेडिसिन है वो है बेलाडोना। बेलाडोना भी 200 की ताकत में लेनी है। बेलाडोना जो बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है जब आपको अंदर गले में इन्फेक्शन हो चुका हो और साथ में सेरिब्रल कंजक्शन के भी जो सिम्टम हैं इसमें नज़र आते हों तो उसके लिए बहुत ही ये इफ़ेक्टिव काम करती है। और इसके साथ अगर गले में सुर्खी हो और आंखें भी सुर्ख होती हों खांसी से और गला जो है वो दर्द करता हो तो बेलाडोना 200 बहुत ही इफ़ेक्टिव काम करती है। और जो तीसरी मेडिसिन है वो है बेसिलिनम। बेसिलिनम जो है ये भी 200 की ताकत में लेनी है और इसको भी आपने इसके साथ इस्तेमाल करना है और इसका इस्तेमाल करने से भी आपका मसला जो है मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाता है
ये बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है, ख़ासकर ये बैक्टीरिया को ख़त्म करने में बहुत अच्छा असर रखती है। जो काली खांसी का बैक्टीरिया है उसको ये ख़त्म करती है। और ये मेडिसिन जो है ये टीबी के जरासीम को भी ख़त्म करती है। अगर टीबी की खांसी है तो उसको भी ये ठीक कर देती है। तो बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। और जो सभी मेडिसिन जो है इसको आपने मिलाकर दिन में 2 मरतबा इस्तेमाल करना होता है, सुबह और शाम, ठीक है। इसको आपने लगातार इस्तेमाल करना जब तक आपका मसला ठीक नहीं हो जाता। तो इसके इस्तेमाल से आपको वोपिंग कफ का मसला मुकम्मल तौर पे ठीक हो जाएगा। और इनका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है, आप इसको बिला झिझक इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो वोपिंग कफ के मतलब यानी काली खांसी के मतलब। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन दबा लें और बेल आइकन का बटन दबा लें ताकि नए आने वाली वीडियो में आपको आने का मौका मिले और नया कुछ सीखने का मौका मिले। अगर किसी को समझ ना आए तो वो कमेंट सेक्शन में मुझे मैसेज कर सकते हैं और मेरा व्हाट्सएप नंबर जो है वो डिस्क्रिप्शन में भी होता है और सामने भी आ रहा होता है, वहाँ से आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। किसी भी तरह की मालूमात के लिए आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो। अल्लाह हाफिज़।